एक गांव में भोला नाम का एक कुत्ता था जो एक मेहनती पशुपालक था। वो रोज सुबह गाय भैंसों को चराने ले जाता और उनका पूरा ध्यान रखता। भोला बीमार पशुओं की देखभाल करता और समय पर उन्हें चारा पानी देता। उसकी समझदारी से पशु स्वस्थ रहते और दूध भी ज्यादा देते। गांव वाले उस पर भरोसा करते थे। भोला ने साबित किया कि मेहनत, जिम्मेदारी और प्यार से कोई भी अपने गांव की तरक्की में योगदान दे सकता है।